दोस्तों, लुइस हैमिल्टन एक ब्रिटिश कार रेसर है। ये 5 बार फॉर्मूला 1 वर्ल्ड चैंपियन रह चुके हैं और इनकी नेटवर्थ 20 अरब से भी ज्यादा है। तो चलिए बिना आपका समय खराब किए हुए वीडियो शुरू करते हैं। मर्सिडीज AMG प्रोजेक्ट 1, इस कार की कीमत है 20 करोड़ रुपए। ये कार सबसे महंगी कार है लुइस हैमिल्टन के कारों के कलेक्शन में और इसकी स्पीड है 350 किलोमीटर पर आवर। ला फरारी एब्रेटा, इस कार की कीमत है 14 करोड़ रुपए और इसकी स्पीड है 340 किलोमीटर पर आवर। शेल्बी कोबरा 427, इस कार की कीमत है 11 करोड़ रुपए और इसकी स्पीड है 321 किलोमीटर पर आवर। पगानी जोंडा, इस कार की कीमत है 9 करोड़ 80 लाख रुपए और इसकी स्पीड है 349 किलोमीटर पर आवर। ला फरारी, इस कार की कीमत है 9 करोड़ रुपए और इसकी स्पीड है 349 किलोमीटर पर आवर। मैक्लारन P1, इस कार की कीमत है 7 करोड़ 70 लाख रुपए और इसकी स्पीड है 350 किलोमीटर पर आवर। फरारी 599 GTO, इसकी कीमत है 3 करोड़ 52 लाख रुपए और इसकी स्पीड है 335 किलोमीटर पर आवर। मर्सिडीज मैबैक S600, इस कार की कीमत है 3 करोड़ रुपए और इसकी स्पीड है 350 किलोमीटर पर आवर। मर्सिडीज AMG GTR, इस कार की कीमत है 2 करोड़ 45 लाख रुपए और इस कार की स्पीड है 315 किलोमीटर पर आवर। और 10वें नंबर पे आती है मर्सिडीज AMG GT 4 डोर कूपे, इस कार की कीमत है 95 लाख रुपए और इसकी स्पीड है 285 किलोमीटर पर आवर। अगर इनकी सारी कारों का हिसाब लगाया जाए तो 85 करोड़ रुपए से भी ज्यादा बजट बैठेगा। दोस्तों, आपको वीडियो कैसी लगी नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा और कोई गलती हो तो माफ कर देना।